शेरा की मौत को न मेरा तेरा बेटा बाबू दुश्मना की छाती पे मैं वार करा था। छाती ठोक कहिए होया शहीद लाडला, देश के ही खातिर मैंने तैयार करा था। वो तिरंगे आली पेटी में जयावा मेरी लाश, असुकुन्या बाबू मैं सलूट चाहूं सो। अगले जन्म में भी फिर बनो फौजी बाबू, फिर वो है बॉर्डर का रूट चाहूं सो।